અંબાનગર ખાતે આવેલી સરકાર માન્ય વ્યાજબી ભાવની ટોલાટ અને કોમ્પ્યુટર ઓપરેટર સહિત ત્રણ લોકો દ્વારા સરકારની નેશનલ ફૂડ સિક્યુરિટી એક્ટ હેઠળની સ્કીમનો દુરુપયોગ કરી રેશન કાર્ડ ધારકોના બાયોમેટ્રિક ફિંગરપ્રિન્ટ સાથે ચેડા કરી રૂપિયા અઠાવીસ હજારથી વધુની કિંમતની સરકારી અનાજની

દુકાનના ટોલાટ મુકેશ જગદીશભાઈ બોરીવાલ કોમ્પ્યુટર ઓપરેટર કેતન મુકેશ બોરીવાલ દ્વારા રેશન કાર્ડ ધારક પંકજ બાબુલાલ મોદીની પણ જાણ બહાર સરકારી સોફ્ટવેર અને બાયોમેટ્રિક ફિંગરપ્રિન્ટ સાથે છેડા કરીને કુપનો કાઢવામાં આવી હતી મામલતદાર શ્રી મજુરા કી ફરિયાદ કે આધાર પર સુરત સિટી સાયબર ક્રાઇમ પોલીસ સ્ટેશન મેં ગુના દાખલ કર્યા ગયા જેમાં આઈપીસી કી સેક્શન ફોર ઝીરો નાઇન ફોર ટ્વેન્ટી ફોર સિક્સટી સેવન ફોર સિક્સટી ફોર સેવન્ટી વન વન ટ્વેન્ટી બી આઈટી સેક્શન સિક્સટી સિક્સ ઓર आवश्यक चीज़ वस्तु धारा 1955 की कलम सात के अनुसंधान पर गुना दाखिल करके सूरज सिटी साइबर क्राइम सेल ने एक तपास हाथ धरी है जिसमें प्राथमिक तपास में ये जानने को मिला है कि सरकार की जो स्कीम है एन है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अनुसंधान पर जो व्याजबी भाव की जो शॉप होती है वहाँ पे जो कार्ड धारक होते हैं रेशन कार्ड धारक उनकी फिंगरप्रिंट का गलत उपयोग करके अपने अंगत ला आर्थिक लाभ के पा पाने के लिए सूरत के जो दुकान के परवानेदार हैं वो ईश्वर चंद्र रामचंद्र मौर्य तथा उनके तोलाड मुकेश भाई जगदीश भाई बोरीवाल और कंप्यूटर ऑपरेटर केतन मुकेश भाई बोरीवाल ने पूर्व आयोजित कावत्रा रच के जो अलग अलग रेशन कार्ड धारक है थे उनके नॉलेज के बिना उनका फिंगरप्रिंट का यूज़ करके या उनको जो अनाज मिलने वाला होता है उससे कम दिया गया था या फिर उन की प्रेजेंस के एब्सेंस में ही उनकी प्रिंट यूज़ करके उनका अनाज इश्यू करवाया गया था वैसा कुल गांव चोखा खांड मिठू चना तुएरदार इनके कुल ट्वेंटी एट थाउजेंड सत्रह रुपीज़ का सरकार सी के साथ फ्रॉड किया गया जिस है जिस अनुसंधान पे सूरत सिटी साइबर क्राइम सेल हाल तपास हाथ धर रही है और ये जो पूरा फ्रॉड है उसमें अन्य भी कोई व्यक्ति होगा तो उनको भी तुरंत से तुरंत आइडेंटिफाई करके सूरत सिटी साइबर क्राइम से लिए जो पूरा फ्रॉड है उसको डिटेक्ट करने की कोशिश करें लोग कितने लोग से प्राथमिक दृष्टि से हम देखेंगे तो उनके रिपोर्ट के अनुसंधान पे कुल ट्वेंटी एट थाउजेंड सत्रह रुपीज़ का फ्रॉड उन्होंने अलग अलग लोगों के साथ किया है सर कोई आरोपी पकड़ा नहीं हाल तपास चालू सर एन पर और कितनी है सरों का हाल प्राथमिक दृष्टि से कोई अन्य उनका आ, जो बुनाई इतिहास मिला नहीं सर ये लैपटॉप है क्या है जो अभी मुद्दा क्या क्या है वो जो वहाँ से जो फ़ोन मोबाइल और जो लैपटॉप तो जो शॉप से लिया गया था उसको अभी हाल तपास चालू है उसके अंदर क्या डेटा है वो भी हम आइडेंटिफाई करेंगे और ये नवंबर दिसंबर के सिवा भी अन्य महीनों में भी अगर ऐसा कुछ फ्रॉड उन्होंने किया होगा तो वो भी हम ये डिजिटल एविडेंस प्राप्त करके अलग अलग तपास करके और भी फ्रॉड होगा तो उनको भी हम बाहर लाने की कोशिश हाल जो एक मामलेदार मजूरा की फरियाद के आधार पर सूरज सिटी साइबर क्राइम सेल हाल तपास हाथ धर रही है